सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्प पर। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं रेडमी नोट 13 प्रो के फ़ोन में वॉल्यूम कम आ रहा है, उसको बढ़ाना चाहते हो तो कैसे बढ़ाओगे। वॉल्यूम से कोई भी प्रॉब्लम हो वॉल्यूम से, उसको इस वीडियो में आपको बताऊंगा उसकी सेटिंग कैसे करोगे, लाइव प्रूफ बताऊंगा। हमारी वीडियो अगर यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए। इसके लिए आपको सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा और ऊपर सर्च का आइकान देखने को मिलेगा। सर्च के आइकान पे क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ पे गाइस आपको सर्च कर लेना है MONO। यहाँ पे मोमो सर्च कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे मोमो आइडियो वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा मोमो का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जब क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा, मोमो का ऑप्शन देखने को मिलेगा फर्स्ट वाला ऑप्शन, इसको ऑन कर देना। इसके बाद यहाँ पे आवाज़ बढ़ाने का आ जाएगा। यहाँ से जितना आपको आवाज़ बढ़ाना चाहते हो, जब अच्छी तरह से आवाज़ आने लगे तो वहाँ पे ले जाके आपको छोड़ देना। इसी तरह से सेटिंग करना। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए।